एक ऐसा पक्षी जो समय को भी मात देता है। पुराणों में वर्णित है कि ब्रह्मा जी दिन में सृष्टि का निर्माण करते हैं और उसी सृष्टि को रात में नष्ट कर देते हैं। इसका मतलब रामायण और महाभारत बार बार हो रहा है। इसका प्रमाण हमें रामायण में मिलता है, जिसमें जिक्र है काकभूषणी का, जो लोमस ऋषि के श्राप के कारण एक पक्षी बन गए हैं। लेकिन राम की भक्ति के कारण उन्हें वरदान है कि वो समय में आगे और पीछे जा सकते हैं, जिस वजह से वो समय की सीमा को पार करके रामायण को 11 बार और महाभारत को 16 बार देखा है, और हर बार कुछ अलग ही देखा है। पितृपक्ष में इन्हें ही पिंड दान किया जाता है, जो समय में जाकर हमारा संदेश हमारे पूर्वजों को भेजते हैं।